था विशेषज्ञ का मेला और मैं जा रहा हूँ वहाँ पे लगाऊंगा दुकान। बहुत लोग आए थे ना, बहुत सारे खिलौने लिया मैंने। बहुत लोग कहते हैं कि कोई जेसीबी लाए, कोई ट्रैक्टर लाए, कोई जोड़े ट्रैक्टर लाए और कोई फॉर्च्यूनर लाए। और ये भी मस्त है, फॉर्च्यूनर भी है, बहुत सारी गाड़ियाँ, बैट बॉल भी है, बैट बॉल भी है और कुछ मोबाइल भी है, मोबाइल भी बेचता हूँ। अब मैं लेके जा रहा हूँ बाजार। अब मैं वहाँ पे मेले में लेके जाऊंगा और फिर मेले को देखूंगा। मेले के बाद अब मैं ले जा अपनी पुलिस कार को। अब पुलिस कार को भी मैंने ट्रक है, और ये मेरे बम्पर ट्रक है, ये भी मैं सकती है, ये खरीदा भी है मैंने। अब अपनी ले जा, अब मैं लेके जा रहा अपनी मॉडल वाली कार है कोई, और जो भी 21694 में मिलती है, बहुत मस्त रहती है ये। उसको चलो लेके जाता हूँ, जा रहा हूँ उसको मैं। बहुत ज़्यादा दूर होता नहीं, स्कूल पे चलना है, स्कूल के वहाँ पे सामने मेला है। और मैं थोड़ी गाड़ी वहाँ पे भी लगा दी है, पूरा शोरूम है, और गाड़ी बेच रहा हूँ, और फटाफट गाड़ी बेच रहा हूँ, मस्त मस्त खिलौने भी बेच रहा हूँ मजे वाले, और बहुत सारी प्लेनें भी बेच रहा हूँ। और इनकी खासियत अब मेरा एकदम घर के साइड में जस्ट मेला लगा है। अब मुझे कोई गाड़ी घोड़ा की जगह नहीं है, और मेरे पास तो गाड़ी है ही, और उसके पेट्रोल डाल के सीधा चला जाऊंगा वहाँ को। अब अपने से भी जाएगी। अब मैंने जाना है छोटा वाली कवर डोरेमोन कार। अब ये यहाँ पे खड़ी करती है, अब मैं लेके आऊंगा ट्रक। चलो अब मैं ले जा रहा हूँ अपनी बम्पर ट्रक। अब मैं ले जा रहा हूँ अपनी बम्पर ट्रक में, इसको फटाफट नहीं लगता। अब इसको भी ले आया है। अब मैं ले जा रहा हूँ अपनी प्लेन, और फिर अपनी प्लेन को ले जा रहा हूँ। जब कोई बच्चा आएगा अभी मैं इसको खोलूं, क्योंकि यहाँ पर बहुत धूप है ना, इसलिए तो भाई यहाँ पर बहुत धूप है। जब कोई बच्चा है कहेगा कि मुझे खिलौना तो लूँगा सीधा 30-50 400 रुपये लूँगा, फटाफट दे दूँगा खिलौना। अब मैं ले जाने वाला हूँ फॉर्च्यूनर, बहुत मस्त फॉर्च्यूनर है ये वाली फॉर्च्यूनर। और फिर यहाँ पे जाके इसको खड़ी कर देता हूँ। जाना HMT ट्रैक्टर, बहुत खतरनाक ट्रैक्टर है ये, बहुत खतरनाक ट्रैक्टर है। इसकी खासियत असल में इसकी टाली अलग भी हो सकती है, देखो टाली अलग होके कहीं जोताई भी करने जा सकते हैं, अकेले स्टैंड भी कर सकते हैं। और टाली फटाफट लगा ही देता हूँ, टाली को लगाने से अच्छा लगता है, बड़ा लगता है ना टाली को लगाने से। अब इस कार को यहाँ पे रख देता हूँ, ये कार की जगह है, और इधर पुरानी कारों को यहाँ पे हटा देता हूँ, यहाँ पे लगा देता हूँ, यहाँ रख देता हूँ छोटा ट्रक। अब मैं ले जाऊंगा टाटा हिचाटी ट्रक। ये बहुत खतरनाक है, इसकी दम भी करता है। अब यहाँ पे ले रहा है। अब मैं ले जाने वाला हूँ डाला, और छोटा डाला है ये, इसको लेके जाना है। इसको लेके आगे खड़ा कर देता हूँ। अब इसको लेके जाना वाला हूँ दूसरा डाला, और इसको लेके जा, पता नहीं पेट्रोल खत्म हो गया, और डाल देता हूँ। चलो हो गया है जल्दी से, और इसको रखता हूँ। उसके अंदर 2 गियर लगा था, तो 4 गियर लगा, इसके अंदर 3 गियर लगा है।
बहुत खतरनाक है। बहुत खतरनाक लेके चलती है। अभी चलती है। अब ये खड़ी पार्क कर देता हूँ। अब मैं लेके आऊँगा पिकअप ट्रक। ये पिकअप करने के लिए तो कुछ पिकअप ट्रक इसको लेकर जा रहा हूँ। यहाँ पे ले जाके खड़ी कर देता हूँ क्योंकि ये लोग दोस्त हैं। अब मैं ले जा रहा हूँ कोई ट्रैक्टर जिसके ऊपर लॉकर लगा रहता है। लॉकर ट्रैक्टर है ये इसका नाम भी थोड़ा अलग है। जाने वाला हूँ पर्पल ट्रैक्टर। अब इसको लेके चलता हूँ फटाफट। इसको ले जा रहा हूँ और इसको यहाँ पे पार्क कर दिया। अब हो गया सारा। अब बेचता हूँ। आओ सब लोग खिलौने ले जाओ। सब लोग खिलौने ले जाओ। एक तरह के खिलौने था। और ये है ट्रक और ये है थोड़ा ट्रैक्टर और ये है थोड़ी ट्रक और फिर ये है दोनों डाल और फिर इन सब की मस्त है। ये देखो चक्के भी हैं। चक्के बिना कर नहीं सकता। चक्के भी हैं मस्त है। और कलर देखो कलर एक नंबर है। देखो रेड ग्रीन के साथ कितना मस्त लगता है। ये रेड ग्रीन एकदम मस्त है। ओ भैया मिले में ऐसा खिलौना कभी नहीं मिलेगा। चाहे जिस बाजार में जाओ, चाहे अमेठी जाओ, चाहे सुल्तानपुर जाओ, चाहे कहीं नहीं मिलेगा ये खिलौने। और ये सब फैंसी खिलौने अच्छे दाम में मिलते हैं। 400, 500, 600, 700, 150 का है। और ये 40 100 का है। 40 का है। और ये 10 और ये ट्रक है। और ये थार है। ये 6,000 का बेचूंगा। और फिर और इसको बेचूंगा 10,000 का 10,000 का। और इसको बेचूंगा 3,000 का। और फिर इन सबको बेचूंगा 5,000 का। इन सबका डाला बहुत बड़ा है ना, इनके अंदर ज्यादा आम आएगा। ये सब छोटा ही है ना। इन दोनों को मिला के बड़ा बनता है। देखो अगर मैं इन दोनों को यहाँ पे रखूँ तो बहुत बड़ा बनता है। इन लोगों की तालीम से इसलिए ये 2 पिकअप ट्रक हैं। ये 2 ट्रक हैं। और ये सब तो बता दिया है मैंने। अब देखता हूँ नीचे वाले की। ये है फॉर्च्यूनर। ये बहुत मस्त। जब रोड पे चलते हैं तो मस्त लगते हैं। और इसके ग्रिप भी मस्त है। देख रहे हो क्या चक्का चलेगा। पूरा जहाँ पे चलाओ ना मस्त चलती है एकदम मक्खन। और ये क्या है? ये कार है। कार है ये मस्त चलते हैं। लेकिन इसके टायर नहीं मिलते। तो टायर के लगा अपने कार के टायर। एक टायर तो लग चुका है। और दूसरा टायर लगाना है ना। दूसरा भी लग गया आसानी से। तीसरा लगाता हूँ। तीसरा लगा दिया। दिखाता हूँ किस फैंसी। वो देख रहा कहाँ भाग गई। अब इसको मैं बेचूंगा 300 का। नहीं 3,000 का दे सकता है इसको। ये बहुत मस्त कार है। इसको थोड़ा धक्का दे दोगे अपना भागती है। और ये ब्लू फॉर्च्यूनर है। ये भी थोड़ा मस्त है लेकिन इसके अंदर 3 गियर है ये। और ये 4 गियर और ये है 2 गियर। बस चलते हैं मक्खन के देगा। रोड पे तो धूम मचा। रोड पे तो कमाल कर देगी। रोड पे इसको फोल्डिंग में करके स्टैंड मशीन है। और इसके साथ प्लेन भी आती है मस्त वाली। देखो मस्त है। ये एकदम मस्त है। और इसकी क्वालिटी मस्त तो लगती है लेकिन इसका ऊपर का जाम उसका है इसीलिए। अब मैं इसको दिखाता हूँ। जो मैं ट्रैक्टर है देखना ना चाहो स्टैंड भी करता है। ऐसे स्टैंड भी करता है। और इसके ऊपर ये इसके पीछे टाली भी आती है मस्त वाली। और इसके वजह से टाली को ऐसे रखते हैं। ऐसे टाली से भी चल सकती है। टाली खोल के भी चल सकती है। इसकी क्वालिटी है मस्त वाली। और दिखाता आपको पुलिस कार। वो ये पुलिस कार है। सीधा गई ऐसे मुड़ गई। इसके नहीं खा अब चोट चकमा देके सीधा पीछे भाग जाएगा तो इसको फिर से पकड़ सकती है। ये बहुत मस्त चीज है।
वाली ट्रैक। ये फोर चक्के के साथ आती है ये वाली ट्रैक। 4 चक्कों के साथ है, 4 चक्कों के साथ आती है। इसके देखो देखो, 2 यहाँ पे, 2 यहाँ पे और 2 यहाँ पे, 2 यहाँ पे। 8 चक्के हैं, पूरे 8 चक्के हैं और इसकी भी क्वालिटी मस्त है। और यहाँ पूरे इन सब चक्के बराबर है। इन सबकी थोड़ा टायर मॉडल आती है। और ये है पिकअप ट्रक। ये मस्त चलती है। दिखा दो तो हम देखो, सीधा ऐसे सीधा माल लोड अनलोड भी कर सकती है। देखो अनलोड भी कर सकती है। उसके अंदर ये खाते दिखते हैं और ये देखो अनलोड कर दे रही है। इसके ऊपर बहुत सारे कुछ लदी थी, वो भी लिखे हुए हैं। ये भी मस्त चीज है। और आपको दिखाता हूँ ये बहुत मस्त चीज है। देखो पीछे खुदाई करती है ऐसे। सामने से देखो, सामने से बहुत सकती है। दिखा दो, देखो ये अपना पिकअप खड़ा है। ऐसे मट्टी उठाई और सीधा ले गई और ऐसे डाल दी इसके अंदर।